बिल्ली नगर में आज सबसे खास दिन था। सफेद फ्लफी क्वीन बिल्ली डब पर खड़ी थी और उसके पास हैंडसम ग्रे प्रिंस टॉम अपनी रेड शेरवानी में मुस्कुरा रहा था। जैसे ही वरमाला पहनाने का मोमेंट आया, क्वीन बिल्ली ने अपनी गर्दन पर हाथ रखा। उसकी बड़ी नीली आंखें शौक से खुल गईं। अरे, मेरा नेकलेस! ये तो यही था, चोरी हो गया। सब लोग घबरा गए। तभी एंट्री हुई डिटेक्टिव बिल्ला की। काला स्लीक कैट टॉर्च हिलाकर बोला, आज की शाम इन्वेस्टिगेशन की होगी। डिटेक्टिव बिल्ला ने सबसे पहले पकड़ा मोटू म्याऊ को। तुमने चुराया ना नेकलेस? बिल्ला ने पूछा। मोटू घबरा के बोला, नहीं भाई, मैं तो सिर्फ मिठाई का चोर हूँ। अब डिटेक्टिव बिल्ला की नजर पड़ी निंजा कैट पर। निंजा कैट ने हंसी में कहा, मैं तो बस रील बना रही थी, #बिल्ली की शादी ट्रेंड के लिए। कॉर्नर में कूची कूची सा चिंटू किटन बैठा था। डिटेक्टिव बिल्ला झुककर बोला, क्या तुमने कुछ देखा चिंटू? चिंटू कुछ बोलने ही वाला था, तब डिटेक्टिव बिल्ला ने एक बार फिर मोटू म्याऊ पर टॉर्च डाली। ऑरेंज मोटू कैट रसगुल्ले मुंह में सीधा खड़ा हो गया। लास्ट टाइम पूछ रहा हूँ, मिठाई के साथ कुछ और भी छुपाया है क्या? तब तक निंजा कैट एक पोल से दूसरे पोल पर जंप लगाती हुई आई। उसकी आंखें चमक रही थीं, पर्पल बंडाना हवा में लहरा रहा था। वो बोली, मैं पूरी शादी रिकॉर्ड कर रही थी। अगर मैं चोर होती तो कैमरा ऑफ रखती ना। अब सबकी नजर फिर से चिंटू किटन पर गई। चिंटू ने अपनी छोटी सी कांपती हुई पॉ से एक डायरेक्शन में इशारा किया। उसकी आवाज हल्की सी कांप रही थी। मैंने किसी को भागते देखा, वहां से। सबने उस साइड देखा और वहां से बाराती बंदर भागता हुआ दिखाई दिया, हाथ में चमकता हुआ गोल्डन नेकलेस। पकड़ो पकड़ो, मंकी चोर भाग रहा है, सब चिल्लाने लगे। कुछ देर के चेस के बाद डिटेक्टिव बिल्ला ने बंदर को कॉर्नर में घेर लिया। क्वीन बिल्ली की सफेद फर मंडप की रोशनी में चमक रही थी। जब उसने अपना नेकलेस वापस बिल्ला के हाथ में देखा, उसने गहरी सांस ली। मेरा नेकलेस मिल गया। प्रिंस टॉम क्वीन बिल्ली के पास आकर खड़ा हो गया। उसने प्यार से कहा, टेंशन मत लो, मैं हूं ना। लोगों के बीच हल्की सी फिर से खुशी की फिजा बनने लगी। लेकिन डिटेक्टिव बिल्ला अभी मोड में था। फूड कॉर्नर के पीछे बिल्ला को फिर से मोटू म्याऊ दिखा। ऑरेंज गोल बेली कैट प्लेट्स के पीछे छुपने की कोशिश कर रहा था, पर उसका पेट इतना बड़ा था कि पूरा छुप ही नहीं रहा था। बिल्ला बोला, तुम तो हर सीन में मिल रहे हो, कुछ ज्यादा ही कोइंसिडेंस नहीं? ऊपर से एकदम साइलेंट लैंडिंग के साथ निंजा कैट नीचे आई। वो बोली, मैं सबको ऊपर से देख रही हूँ। नेकलेस चोर मिल गया, अब शादी दोबारा स्टार्ट करो। इस बीच चिंटू किटन ने हिम्मत जुटाई। उसकी फ्लफी पूंछ थोड़ी सी फूली हुई थी, पर वो सीधा खड़ा होकर बोला, मैंने सिर्फ नेकलेस ही नहीं, कुछ और भी अजीब सा देखा था बैकस्टेज के पास। सबके सामने फिर से बाराती बंदर आया। इस बार हल्का सा शर्माकर मुस्कुरा रहा था। वो बोला, सेल्फी के लिए थोड़ा ग्लैमर चाहिए था यार, इसलिए नेकलेस लिया। सब हंस पड़े, गुस्सा हल्का हो गया। डिटेक्टिव बिल्ला ने नेकलेस को ऊपर उठाकर देखा। उसके काला स्लीक फर के अगेंस्ट सोना और भी चमक रहा था। वो बोला, इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो चोरी हुआ था वो वापस मिल गया। अब शादी खुशियों से होगी। शादी फिर से स्टार्ट होने ही वाली थी कि एकदम से आवाज आई, केक कहाँ गया? लोग पलट कर देखते हैं और 3 छोटे छोटे बेबी माइस अपनी छोटी ग्रे बॉडीज और फूलों की माला के साथ एक ह्यूज वेडिंग केक को धक्का देते हुए ला रहे होते हैं। क्वीन बिल्ली नीचे झुकती है। उसकी सफेद फ्लफी शक्ल प्यार से नरम हो जाती है। वो प्यार से पूछती है, तुम लोग केक कहाँ ले जा रहे थे छोटे मेहनती हीरोज? प्रिंस टॉम ताली बजाकर हंस पड़ता है। डिटेक्टिव बिल्ला नीचे झुककर फ्लोर पर केक के क्रम्स को देखता है। येलो कोट पर थोड़े से स्प्रिंकल्स चिपक जाते हैं। वो मुस्कुराता है, समझ गया, ये चोरी नहीं, ये तो प्यारा सा सरप्राइज था। दूर से मोटू म्याऊ पूरा सीन देख रहा होता है। ऑरेंज चबी चीक्स फिर से मिठाई से भरे हुए। वो धीरे से कहता है, अच्छा हुआ उन्होंने केक सरप्राइज के लिए लिया, वरना मैं तो खा ही जाता। ऊपर से निंजा कैट रूफ पर खड़ी सब देख रही होती है। उसका ब्लैक एंड व्हाइट फर चांदनी में चमक रहा होता है। अब सब सेफ है, नो मोर चोरी, सिर्फ मस्ती। आखिर में सब एक फ्रेम में आ जाते हैं और बिल्ली नगर में रात भर धमाल चलता रहा। हैप्पी म्याऊ मैरिज। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट करो।